अरे कहाँ लगा रहा भाई? ओए मरेगा तभी तो जनसंख्या घटेगा शायद। ओ भाई लेट अस गो। वेलकम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज मेरा मूड नहीं था कहीं भी जाने का, लेकिन मेरे फ्रेंड ने बोला है कि सोलन चलते हैं और बाइक का टायर भी लेके आते हैं। इतना बुरा भी नहीं वैसे भी। चलते हैं कहीं। कॉल स्टार्ट कर लेते हैं। छाँव ही खड़ी है इसलिए। देखो चड्डी मुंह पे लगाया। डायपर क्यों लगाया था ना मुंह पे? सोलन जा रहे। कहाँ नीचे? तू घर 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 के जूते और ये पहन के आवा क्या स्कूल है? अबे रुक तो जा। नीचे तक नहीं, मैं जा रहा हूँ। लेट हो रही मेरे को, बहुत ज़्यादा लेट हो रही मेरे को। बाय बाय। धो तो लेता है इसको। लास्ट डे ही हम नारकंडा से आए हैं और अभी बन गया फिर से सोलन का। एक्चुअली मेरा टायर मेरे को रिप्लेस करवाना है। अब स्किड होने का काफ़ी डर है। प्लान नहीं था, एकदम से ही आया। इसने बोला कि चल चल चल। सो मैं तैयार हुआ तो हूँ अभी। और एक इंश्योरेंस पे मैंने करवा तो रही है रिन्यू काफ़ी टाइम पहले, लेकिन उसकी हार्ड कॉपी लेनी है मैंने इंश्योरेंस कंपनी वालों के ऑफिस से। इसके अलावा छोटे मोटे काम होंगे तो वो कर लेते हैं। बाकी देखते हैं क्या बनता है, आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। वेदर की बात करें तो वेदर एब्सोल्युटली क्लीन, सनशाइन सब कुछ है। हल्की हल्की ठंड है क्योंकि नवंबर का मंथ चल रहा है। तो ग्लव्स मैंने अभी पहनने शुरू कर दिए हैं। तो हम दोनों चल पड़े हैं अभी सोलन के लिए। और ये मेरा फ्रेंड है अपनी बाइक पे, TVS स्टार सिटी, माइलेज का बाप। दिस इज़ द रोड बिटवीन गलवा एंड चाइल्ड पैलेस। तो इसकी खासियत ये है कि ये गर्मियों में भी ठंडा रहता है, तो सर्दियों में तो क्यों ना ठंडा हो। देवदार के पेड़ों का सराउंडिंग्स है यहाँ पे। ये रहा टूरिस्ट प्लेस चाइल्ड। तो गाइस मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा यहाँ पर कि मैं सोलन जा रहा हूँ मैं टायर बदलवाने के लिए। इतनी अर्ज तो नहीं थी, इतनी मतलब नीड नहीं थी, लेकिन अभी तो मैं किसी यूट्यूबर को देख रहा था अभी, उसकी वीडियो सुबह वो लेह से मनाली की तरफ आ रहे थे, लेकिन रास्ते में उसकी बाइक स्किड कर गई क्योंकि उसका टायर गंजा था और फिर उसका पैर टूट गया। तो वो बेचारा कैसे कैसे कंडीशन में पहुंचा होगा। और वो उसके वीडियो में बोल भी रहा था कि भाई मैंने गलती कर दी है, टायर मुझे बदलवा लेना चाहिए था। तो थोड़े से पैसे बचाने के लिए कई बार हम बहुत ज़्यादा रिस्क उठा लेते हैं, विच इज़ नॉट वाइज। ये तो रही टायर की कहानी। बाकी नज़ारे आपको दिखाते चलते हैं यहाँ से। मरेगा तभी तो जनसंख्या घटेगा। तो जैसे मेरी घड़ी का टाइम सेट नहीं है तो मैं ना गूगल को पूछ सकता हूँ इस वक्त की टाइम क्या हुआ है। हे गूगल, व्हाट इज़ टाइम? इट्स 1:20 PM शायद। ओ भाई कहाँ जा रहा था? आप भी ठोकना था ना तेरे को। जस्ट रीच कंडा घाट। निकल ले भाई। यस, ये मैं डेवलपमेंट की बात कर रहा था कि क्या क्या नया प्रोग्रेस हुआ है। तो अभी देख सकते हैं आप, पिलर्स स्टैंड हो चुके हैं यहाँ पे। अरे एक और डेवलपमेंट, पुल रेडी हो गया है, वन वे मतलब जाने वाली लेन। अभी कुछ काम चल रहा है शायद, अभी ट्रैफिक को रोक दिया गया है। वहाँ पे ऊपर पहाड़ पे मशीन लगी है। जी हाँ, वहाँ पे लगी है मशीन ऊपर। ये पानी पानी रिस रहा है इसमें से, तो कोई पानी का सोर्स होगा ऊपर, जिस वजह से पहाड़ ढीले हो गए। हाँ जी, कैसा लग रहा है 4 लेन? नहीं नहीं, नो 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 वे भाई, हमारी सेफ्टी के लिए ये। चले जी, थैंक यू जी, थैंक यू। ये देखो यहाँ पे काम, सड़क को चौड़ा करने का काम चल रहा है। ओहो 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 ओहो, इतना लंबा जाम लग गया। कितनी पावरफुल विंड है, पूरा हिला रहा है बाइक।
एक्सीडेंट। भाई क्या करते हैं, इतनी सीधी सड़क, इतनी खुली सड़कों में दो गाड़ियाँ भिड़ गई थी आपस में। आई होप कि सारे ठीक होंगे। चंबा घाट के फ्लाईओवर, भाई कैसे हो यार, कब बनोगे तुम? काफ़ी बन गया है वैसे यार, इसके ऊपर स्ट्रक्चर भी बनना शुरू हो गया है। तो आई रिमेंबर कि शूलिनी टायर्स वालों का शोरूम है यहाँ पे, ये रहा, एंड इट इज़ ओपन। अरे कहाँ लगा रहा भाई, ओए थोड़ा इधर लगाता ना, आप पर एक गाड़ी के साथ लगा दे थोड़ा सा, थोड़ी सी हमको भी लगाने दे वो भाई। तो यहाँ पे पूछता हूँ पहले, टायर है? टायर तो ऑब्वियसली होंगे। सर आप ही यहाँ पे? अच्छा, कोई है भी फ्री यहाँ पे? फ्रंट वाला ये वाला टायर, ये स्पेसिफिकेशन है 180 17। हाँ जी FX। हाँ जी। तो टायर सेलेक्ट हो गया, ये वाला टायर जिसका जो रिकमेंडेशन में है। और ये भाई साहब लगा रहे हैं अभी टायर। आइए, सब कुछ है भाई इनके पास यहाँ पे। लास्ट ईयर भी मैंने यहीं पे किया था। ये होता है ना प्रोफेशनल काम भाई। टायर हो चुका है चेंज। हाँ जी, आगे ले बाइक। अब नया टायर के साथ चलने का कॉन्फिडेंस ही अलग है। थोड़ी देर में तो यहाँ पे बंद भी हो जाएगा और हमारे को बाईपास से आना पड़ेगा। यहाँ से हम थोड़ा आगे जाएंगे, मेरा फ्रेंड है, इसका थोड़ा काम है जहाँ से फ़ोन लिया था, इसको कुछ EMI में इशू आ रहा है, तो वह प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना है इसमें। ये है जगह शायद, तो हमें बाइक लगाना पड़ेगा पहले कहीं पे, घूम के आते हैं। थोड़ी देर के लिए यहाँ पे लगा सकते हैं। चलो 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 जल्दी करो। A few moments later. देखो भूतिया कहाँ बाइक फंसा दी इसने। यहाँ किसी ने स्कूटी लगा दी, वहाँ से निकालना मुश्किल है अब। वट, ये आंटी क्या कर रही है? तो आ रहे भाई, ये बैग वाला देखा आगे। लगा रहे हो कि निकाल रहे हो भाई? लगा रहे हो? नहीं लगा दो। चले, तो ये रहा बस स्टैंड और अब हम निकलने की कगार पे बिल्कुल से। बहुत लेट हो गया। क्या टाइम हो गया है? 6 बज चुके हैं। 6 बज चुके हैं। ठंड का सामना अब होगा हमारा। बस लास्ट चीज़ रह गई, ग्लव्स लेने हैं इसने। भाई जी राम राम, ग्लव्स दिखा दो बढ़िया वाले। ऐसे लिया था इनसे। तो ये था लास्ट टाइम हमारा सोलन में। इसने भी ले लिए ग्लव्स, अब ठंड पे चला पाएगा आराम से। लेट अस गो। चंबा घाट पहुंचे और नथिंग टू शो। और जी ये रही ट्रेन, वर्ल्ड हेरिटेज।
खाली, ऑलमोस्ट खाली है। मेरे को 2-4 बंदे दिखे हैं और 4 आदमी इसमें दिख रहे हैं। 8-10 आदमी दिखे कुल टोटली। तो यहाँ पे हम रुकेंगे भाई डिनर के लिए। आजा लगा ले इधर बाइक, सस्ते नशे। भाई ये लिया है नया करण जौहर वाला चश्मा। ठीक है अभी तक। क्या हुआ? तेरे पास ब्लूटूथ नहीं है यार? तू भी बड़ा वैसे है बॉल की कंडीशन। यहाँ सेकंड टाइम कर रहे हैं मैं ना खाना ये करण जौहर वाला चश्मा। गर्मी हो गई देखो। इस तरीके की पैकिंग होती है आजकल विंटर्स में ना। नीचे तो कुछ खास है नहीं, पर अंदर से पहना है इनर